यार पूछो न हाल होली पर, उड़ रहे हैं गुलाल होली पर। बीवियां शाम को खबर लेंगी, पूछ कर 100 सवाल होली पर। काहे बदली है चाल होली पर। श्वेत पटल का रंग बिरंगा चंग बजाने आया हूँ। हवा सुहानी बहेगी ऐसा गीत सुनाने आया हूँ। हर होली संग तेरे खेलूं, दिल की एक तमन्ना है। हर मौसम में तुझको झेलूं, दिल की एक तमन्ना है। प्रेमी सामने बैठा हो और आप उनके लिए गीत सुना दे। ये होली कह रही मुझसे, मना लोगे तो क्या होगा। दबी जो बात है दिल में, जता दोगे तो क्या होगा। सिंदूर तुम्हारी मांग का बन कर, जीवन को आधार मिला। मैं आदरणीय भाभी जी को भी बड़ी बधाई देता हूँ कि इतना सात्विक प्रेम करने वाले पति आपको मिले हैं। कुछ फूल क्या खिले कि बस इजहार हो गया, धड़कन में जैसे दिल ये गिरफ्तार हो गया। होली की इन बहुत ही खूबसूरत कविताओं को सुन करके हमारे बीच में जो दृश्य बन रहे हैं, और कहीं वैसे तो समय सीमा के भी प्रावधान हैं, लेकिन फिर भी सभी कवियों का मन है एक बार फिर से एक एक कविता, अपने मन की कविता आपके बीच में दोबारा सुना दी जाए। और मुझे वो मेरे गीत की वो पंक्तियाँ याद आती हैं, वो मैं आपके बीच में गुनगुना देता हूँ कि श्वेत पटल का रंग बिरंगा चंग बजाने आया हूँ। श्वेत पटल का रंग बिरंगा चंग बजाने आया हूँ। हवा सुहानी बहेगी ऐसा गीत सुनाने आया हूँ। बैर भाव सब मिट जाएंगे और नई शुरुआत करें। इसीलिए मैं इस होली पर रंग लगाने आया हूँ। इसीलिए मैं इस होली पर रंग लगाने आया हूँ। और हम उस क्रम को ठीक वैसा ही रखेंगे जैसा कि हमने पहले रखा है। मैं आदरणीय बड़े भाई श्री रोहित कृष्णनंदन जी को आमंत्रित करता हूं कि आप अपने मन की एक बहुत ही अच्छी रचना बिना किसी भूमिका के सीधे सीधे आप तक माइक पहुंचाता हूं, सुनाइएगा। धन्यवाद सतपाल भाई, बड़ा ही प्यारा सा माहौल है। तो एक मुक्तक है कि हर होली संग तेरे खेलूं, दिल की एक तमन्ना है। हर मौसम में तुझको झेलूं, दिल की एक तमन्ना है। तुम मधुवन में मिलने आओ, इन अखियों में खो जाओ। तब नैनों के सागर में डूबूं, दिल की एक तमन्ना है। और फिर एक गीत आपके सामने सुना रहा हूँ। ये गीत एक पति का पत्नी को समर्पित है, और जो सिंदूर का रंग होता है वो सबसे प्यारा रंग और सबसे अटूट रंग है। तो उसी रंग को लेकर मैंने एक गीत लिखा है। सिंदूर तुम्हारी मांग का बन कर, जीवन को आधार मिला। सिंदूर तुम्हारी मांग का बन कर, जीवन को आधार मिला। सिर्फ कल्पना में जीते थे, आज हमें संसार मिला। बंद है। प्रेम तुम्हारा पावन इतना, जितना गंगा का जल है। सारी बाधाएं हरती हो तुम संग, मुश्किल भी हल है। तुमने थामा हाथ हमारा,
हमको सब अधिकार मिला, सिर्फ कल्पना में जीते थे, आज हमें संसार मिला। अगला बंद है, इस जीवन में खोना पाना सब कुछ चलता रहता है, प्रेम ही ऐसा दीपक है जो प्रतिपल जलता रहता है। मिट्टी थे हम मिट्टी रहते, तुमसे हर आकार मिला, सिर्फ कल्पना में जीते थे, आज हमें संसार मिला। और अगला बंद है, उससे पहले एक शेर लिखता हूं कि अंधेरों से लड़ने का जुनून है, इस इश्क के मोहब्बत में बड़ा सुकून है। कभी जैसलमेर सी तपिश थी राहों में, कभी जैसलमेर सी तपिश थी राहों में, आज जिंदगी का मौसम देहरादून है। तुम हर रिश्ते को महका दो, क्योंकि तुम फुलवारी हो, होठों की मुस्कान तुम ही हो, तुम ही जान हमारी हो। फीके फीके दिन थे मेरे, तुमसे हर त्योहार खिला, सिर्फ कल्पना में जीते थे, आज हमें संसार मिला। सिंदूर तुम्हारी मांग का बन कर जीवन को आधार मिला, सिर्फ कल्पना में जीते थे, आज हमें संसार मिला। धन्यवाद। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आपने गीत सुनाया है। अपने प्रेमी को देखने की जो दृष्टि आपके गीतों में जो दिख रही है, इतना सद्भाविक और इतना सात्विक प्रेम नज़र आता है। आपने बहुत अच्छा गीत लिखा है रोहित जी, बहुत अच्छा लिखा है। और मैं एक राज की बात आपको और भी बताना चाहता हूँ। मेरे बिल्कुल बगल में ही बैठे हैं हमारे भाभी जी हैं, इनको देख करके ही इन्होंने ये गीत सुनाया है, क्योंकि ऐसे कार्यक्रमों में अक्सर ऐसा मौका मिलता नहीं है कि प्रेमी सामने बैठा हो और आप उनके लिए गीत सुना दें। तो मैं एक बार फिर आपका अभिनंदन करता हूं, आपने बहुत अच्छा गीत सुनाया। और मैं आदरणीय भाभी जी को भी बड़ी बधाई देता हूं कि इतना सात्विक प्रेम करने वाले पति आपको मिले हैं, तो बहुत ही सौभाग्यशाली हैं। इसी क्रम में मैं शिल्पी पंचोरी जी को एक बार फिर आमंत्रित करता हूं। आपको आप होली के जो और अन्य जो आप गीत सुनाने के लिए जो आप बोल रहे हैं, मैं आपको एक बार फिर आमंत्रित करता हूं, आप अपने गीत दोबारा रखें, सुनाइए। सभी दर्शकों को एक बार फिर से सादर नमस्कार। और देखिए कि कुछ पंक्तियां होली की और फिर एक प्रेम की कविता कि अजब तरह की मची है बहार होली में, अजब तरह की मची है बहार होली में, गुलों ने पहने हैं क्या क्या ही जोड़े रंग व रंग, गुलों ने पहने हैं क्या क्या ही जोड़े रंग व रंग, और हवा के पत्तों के बजते हैं ताल और मृदंग, हवा के पत्तों के बजते हैं ताल और मृदंग। तमाम बाग में खेले हैं होली गुल के संग, तमाम बाग में खेले हैं होली गुल के संग, अजब तरह की मची है बहार होली में, अजब तरह की मची है बहार होली में। और अभी रोहित जी ने जैसे प्रेम कविता रखी, तो मुझे भी कुछ चंद प्रेम की पंक्तियां याद आ गईं कि कुछ फूल क्या खिले कि बस इजहार हो गया, कुछ फूल क्या खिले कि बस इजहार हो गया, धड़कन में जैसे दिल ये गिरफ्तार हो गया। शुक्रिया। धड़कन में जैसे दिल ये गिरफ्तार हो गया। और जब भी दमकती रात को देखूं तो यूं लगे, जब भी दमकती रात को देखूं तो यूं लगे, जैसे कि चांदनी से मुझे प्यार हो गया, जैसे कि चांदनी से मुझे प्यार हो गया। और आंखों में उसकी देख के सच्चाइयों की लौ, आंखों में उसकी देख के सच्चाइयों की लौ, पहली नज़र में ही मुझे तो प्यार हो गया, पहली नज़र में ही मुझे तो प्यार हो गया। और लहरों की चोट क्या है किनारों से पूछिए, लहरों की चोट क्या है किनारों से पूछिए, साहिल ही जैसे मौज की पतवार हो गया, साहिल ही जैसे मौज की पतवार हो गया। और बेचैनियों को ढाल दे जो अपने शेर में,
बेचैनियों को ढाल दे जो अपने शेर में, समझो कि वो भविष्य का फनकार हो गया। जी शुक्रिया। समझो कि वो भविष्य का फनकार हो गया। और जिसने उठाई जुल्म के आगे कभी आवाज़, जिसने उठाई जुल्म के आगे कभी आवाज़, मशहूर देखिए वही किरदार हो गया, मशहूर देखिए वही किरदार हो गया। शुक्रिया। और दो पंक्तियाँ और सुनाऊंगी कि जैसे कि हम जानते हैं होली का त्यौहार है और कान्हा जी गोपियों को छोड़ के चले जाते हैं, तो वो उनसे शिकायत कर रही हैं कि है आदत दगा की वफ़ा क्या करोगे, है आदत दगा की वफ़ा क्या करोगे, दिया दर्द तुमने दवा क्या करोगे। और ये घाटे का सौदा मोहब्बत तुम्हारी, ये घाटे का सौदा मोहब्बत तुम्हारी, ठगी के अलावा नफ़ा क्या करोगे, ठगी के अलावा नफ़ा क्या करोगे। और बंदे आज उल्फत में हम तो तुम्हारी, बंदे आज उल्फत में हम तो तुम्हारी, हुआ जेल खाना सजा क्या करोगे, हुआ जेल खाना सजा क्या करोगे। शुक्रिया। शिल्पी जी ने बहुत अच्छा सुनाया। वो एक लाइन मुझे याद आती है कि माना कि अंधेरा घना है। आपने जितना दर्द बयां किया है, तो मैं आपको एक नसीहत दे देता हूँ, एक मशवरा दे देता हूँ कि माना कि अंधेरा घना है, मगर दिया जलाना कहाँ मना है, दिया जलाना कहाँ मना है। और इसी पंक्ति में आदरणीय आहत नजमी साहब को मैं एक बार फिर आमंत्रित करता हूँ। समय सीमा को बिना किसी प्रस्तावना भूमिका के मैं सीधे सीधे भाई साहब को आमंत्रित करता हूँ। स्वागत है भाई साहब। पंजाब केसरी के होली के इस रंगारंग कार्यक्रम में आप सभी का फिर से स्वागत है। और होली पर एक गज़ल सुनिएगा कि यार पूछो न हाल होली पर, क्या बात है। यार पूछो न हाल होली पर, उड़ रहे हैं गुलाल होली पर, और प्यार में है उछाल होली पर, प्यार में है उछाल होली पर, चंगता धिन धमाल होली पर, दे रहे आज सारे ब्रजवासी, दे रहे आज सारे ब्रजवासी, धुन पे बंसी की ताल होली पर, यार पूछो न हाल होली पर। और खून की खेलते हैं जो होली, खून की खेलते हैं जो होली, उनको होली में डाल होली पर। और एकता में अनेकता हमारे देश की विशेषता। तो जॉन सुरजीत श्याम अब्दुल को, जॉन सुरजीत श्याम अब्दुल को, प्रीत से रंग डाल होली पर। और ईद के चांद हो गए थे तुम, ईद के चांद हो गए थे तुम, आज होगा विशाल होली पर। कौन सा रंग, कौन सा रंग आजमाऊं मैं, शर्म से लाल गाल होली पर। और स्वाद में खा गया हूँ 6 लड्डू, स्वाद में खा गया हूँ 6 लड्डू, आँख अब मत निकाल होली पर। स्वाद में खा गया हूँ 6 लड्डू, आँख अब मत निकाल होली पर। और गांव सारा, गांव सारा अगर झुमाना हो, गांव सारा अगर झुमाना हो, भांग कुएं में डाल होली पर। क्या बात है, क्या बात, क्या बात। और बीवियां शाम को खबर लेंगी, बीवियां शाम को खबर लेंगी, पूछ कर 100 सवाल होली पर। और उनमें से एक सवाल देखिए क्या होगा कि ओ पिया ये बता पिया क्या है। देखो पिया पिया दोनों का आप भेद देखिए कि ओ पिया ये बता पिया क्या है, काहे बदली है चाल होली पर। बहुत बढ़िया। और काश मिलती गले कभी गोरी, काश मिलती गले कभी गोरी, रह गया ये मलाल होली पर। काश मिलती गले कभी गोरी, रह गया ये मलाल होली पर। और दूर हूँ मैं,
दूर हूँ मैं गुलाल हाथों में, दूर हूँ मैं गुलाल हाथों में, रख ले डीपी पे गाल होली पर। दूर हूँ मैं गुलाल हाथों में, रख ले डीपी पे गाल होली पर। बहुत शुक्रिया। आहत साहब की इन गीतों को सुन करके एक उदाहरण दिमाग में आता है, एक बात दिमाग में आती है। कोई व्यक्ति शकल से कितना भी गंभीर क्यों ना नज़र आए, मन में उसमें कितनी भी उसमें चंचलता हो सकती है, कितना भी उसमें प्यार प्रेम और कितनी अटखेलियाँ हो सकती हैं, आपकी गीतों से ये समझ आता है। आपकी लिखावट में बहुत अच्छा अंदाज है। मैं बहुत बहुत बधाई आपको देता हूँ। और इसी के साथ आदरणीय हमारे माला माही जी हमारे बीच में उपस्थित हैं और मैं आपको आमंत्रित करने के लिए, क्योंकि आपके गीत बहुत खूबसूरत हैं, मैं आपको आमंत्रित करने के लिए मुमताज़ नसीम जी की वो 2 लाइन मुझे याद आती हैं कि मैंने माना मैं आशिक तेरा हो गया, मैंने माना मैं आशिक तेरा हो गया, सारी दुनिया की नज़रों से क्यों खो गया, तूने क्यों आज तक मुझसे कुछ ना कहा, तूने क्यों आज तक मुझसे कुछ ना कहा, और कहा जब कि मेरा निकाह हो गया, और कहा जब कि मेरा निकाह हो गया। और स्वागत है माही। भैया को बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत ज़्यादा था वैसे तो, ये सतपाल भैया ने रंग जमाया होली पे यहाँ। तो उसी के साथ एक गीत। ये होली कह रही मुझसे मना लोगे तो क्या होगा, ये होली कह रही मुझसे मना लोगे तो क्या होगा, दबी जो बात है दिल में जता दोगे तो क्या होगा, ये होली कह रही मुझसे। ये चाहत और ये नफ़रत, ये आंसू और ये मुस्कान, ये चाहत और ये नफ़रत, ये आंसू और ये मुस्कान, यही जीवन की है मुश्किल, संभालोगे तो क्या होगा, ये होली कह रही मुझसे मना लोगे तो क्या होगा, यहीं लेना यहीं देना, यहीं सुनना यहीं कहना, यहीं लेना यहीं देना, यहीं सुनना यहीं कहना, इन्हीं यादों से जीवन तुम सजा लोगे तो क्या होगा, इन्हीं यादों से जीवन तुम सजा लोगे तो क्या होगा, ये होली कह रही मुझसे। है रंगों से भरे चेहरे, नहीं पानी सा है कोई, है रंगों से भरे चेहरे, नहीं पानी सा है कोई, यूं निश्चल प्रेम की गंगा बहा दोगे तो क्या होगा, यूं निश्चल प्रेम की गंगा बहा दोगे तो क्या होगा, ये होली कह रही मुझसे मना लोगे तो क्या होगा। थैंक यू। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। माला जी, बहुत ही मधुर गीत आपने पढ़ा और पंजाब केसरी के होली के कार्यक्रम के रंगों के इस इंद्रधनुष में आखिरी रंग
समाविष्ट करने के लिए मैं भाई सतपाल सोनी जी को आमंत्रित करता हूं कि वो इस महफिल की शान आन बान जो अब तक है उसको बिल्कुल आखिरी शिखर तक पहुंचाएं अपनी कविता से। धन्यवाद, धन्यवाद। आदरणीय आहा जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। आपने उम्मीद ऐसी की है। मैं आपसे अनुमति भी चाहता हूँ। एक देशभक्ति की मेरी एक रचना है जिसको मैंने कई मंचों पे सुनाया है, बहुत जगह सुनाया है। आज पंजाब केसरी के इस बहुत ही खूबसूरत इस प्लेटफॉर्म पर, इस मंच के ऊपर मेरा मन है, क्योंकि ये मंच इतना अच्छा है कि आज वो अपने आप कविता सामने आ रही है। मैं सुना रहा हूँ कि रगों में दौड़ता वतने इरादा मुक नहीं सकता। हमारे देश के नौजवान इन सरहदों की रक्षा करते हैं और रक्षा करते करते उनका जो जुनून जो है वो कहीं ना कहीं वो बातें उनके दिल से निकलती हैं। तो शायद मैं उनकी भावनाओं तक पहुंच करके वो बातें लिख करके लेके आया हूँ, एक प्रयास किया है, सुनाता हूँ। रगों में दौड़ता वतने इरादा मुक नहीं सकता, घने अंधकार में मंजर हमारा रुक नहीं सकता। हो सीमा पार दुश्मन को उड़ाने में शर्त कुछ भी, ये मस्तक कट तो सकता है मगर अब झुक नहीं सकता। ये मस्तक कट तो सकता है मगर अब झुक नहीं सकता। जिंदगी मौत को हम भूल कर गुमनाम बैठे हैं, जिंदगी मौत को हम भूल कर गुमनाम बैठे हैं। सजा कर आजादी की हम सुनहरी शाम बैठे हैं। इरादे नेक हैं, सरहद को कोई छू नहीं सकता। प्राण से प्यारी धरती माँ का दामन थाम बैठे हैं, प्राण से प्यारी धरती माँ का दामन थाम बैठे हैं। दोस्तों, आपने देखा होगा सुबह 4 बजे उठ करके गांव के वो 15-16 साल के युवक जब निकल पड़ते हैं इस देश की सेना में भर्ती होने के लिए, दौड़ लगाते हैं, अपने शरीर को उस काबिल बनाते हैं कि उस भारत माता की रक्षा कर सकें। और कहीं ना कहीं 15-16, 18-20 वर्ष की आयु में जब उनकी शादियां होती हैं तो एक उम्र का ऐसा पड़ाव होता है दोस्तों, जिस उम्र के अंदर एक मन में जो प्यार प्रेम की जो भावनाएं हैं वो उभरती हैं, और दूसरी तरफ इस देश की सेनाओं को आदेशित किया जाता है, उनको कहा जाता है इस देश की सेना, इस देश की सरहदों की रक्षा करनी है। तब कहीं ना कहीं अपनी पत्नी को देख करके एक सैनिक एक सवाल उनसे करता है, आपके बीच में रखता हूँ। इश्क रुसवा हुआ तेरा, तू खुशियाँ छांट लेगी क्या? जैसा कि सरहदों के हालात हैं, मैं एक सवाल तुमसे कर रहा हूँ। इश्क रुसवा हुआ तेरा, तू खुशियाँ छांट लेगी क्या? अगर सरहद पे मर जाऊं तो दुख को बांट लेगी क्या? मेरी प्यारी करेगी क्या मुझे एक बात बतला दे, मेरी प्यारी करेगी क्या मुझे एक बात बतला दे। ये उजड़ी जिंदगी बेवा की आखिर काट लेगी क्या? ये उजड़ी जिंदगी बेवा की आखिर काट लेगी क्या? और वो उत्तर वो स्वाभिमानी पत्नी का उत्तर आपकी झोली में डालता हूं कि सुर्ख ये लाल जोड़ा है घड़ी कब खास आ जाए, सुर्ख ये लाल जोड़ा है घड़ी कब खास आ जाए। लाली सिंदूर की माँ भारती को रास आ जाए। दिखाए पीठ जो मुझको शक्ल अपनी न दिखलाना, दिखाए पीठ जो मुझको शक्ल अपनी न दिखलाना। वतन पे मैं भी मर जाऊं जो तेरी लाश आ जाए, वतन पे मैं भी मर जाऊं जो तेरी लाश आ जाए। और वो तिरंगे की वंदना में वो पंक्ति और पढ़ देता हूं कि 125 करोड़ दिल एक कले में गा रहे हो, उस आक्रोश वाली पीड़ को सलाम है। माँ बाप गांव घर परिवार छोड़कर उठती है उस शमशीर को प्रणाम है। सिंघनी का दूध पिए खोलती रवानी लिए, गिरे बन शत्रुओं की उनका मुकाम है। लाडले तिरंगे पे जान को लुटाने वाले भारत के एक एक वीर को सलाम है, भारत के एक एक वीर को सलाम है। इसी के साथ मैं जितने भी हमारे कविवर यहाँ उपस्थित हैं उनकी कविताओं का जो एक बहुत अच्छा एक समागम आज हुआ है, मैं उन सभी की कविताओं को सुन करके मैं भी और आप सभी दर्शक भी उससे बहुत अभिभूत होंगे। बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा और इस होली को कैसे मनाया जाए, उन खुशियों को कैसे बांटा जाए, ये सीखने का मौका आपको मिलेगा।
और पंजाब केसरी को मैं इस बात के लिए एक बार फिर से धन्यवाद देता हूं। आपने इतना अच्छा एक कार्यक्रम हमारे लिए, हमारे दर्शकों के लिए संजोया है और ये भारतवर्ष के युवा इस चैनल से और आपकी पत्रकारिता से हम हमेशा से प्रभावित रहे हैं और इसी तरह हम आपको सुनते रहेंगे। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।